लावा नाम सुनकर मन में कुछ इस तरह की तस्वीर आती है, लेकिन क्या आपने ऐसा नीला लावा देखा है? इंडोनेशिया के जावा में मौजूद कावा इजेन ज्वालामुखी एक ऐसा वोल्केनो है जिसमें से नीला रंग का लावा निकलता है। इस वोल्केनो को ब्लू फायर क्रेटर के नाम से भी जाना जाता है। आखिरी बार ये ज्वालामुखी 1999 में फटा था, लेकिन इससे निकलने वाला लावा ब्लू क्यों है? दरअसल यहाँ काफी मात्रा में सल्फ्यूरिक एसिड मौजूद है। ये एसिड जब ज्वालामुखी से निकलता है तो ऑक्सीजन से रिएक्ट करके जलने लगता है। इसमें मौजूद सल्फर की वजह से ये ब्लू दिखता है, क्योंकि आप सल्फर को जलाओगे तो वो ब्लू कलर की आग लगेगी। इस वोल्केनो से जो चीज निकलती है वो लावा है ही नहीं, बल्कि एक एसिड है। कावा इजेन वोल्केनो के पास में दुनिया का सबसे बड़ा तेजाब का तालाब भी है। इस तालाब में हाइड्रोक्लोरिक एसिड की मात्रा बहुत ज्यादा है। वोल्केनो से निकलने वाला धुआं काफी हानिकारक होता है, इसलिए यहाँ मास्क लगाकर जाना चाहिए।